आई होप योर डे इज गोइंग गुड। मेरा जो कंटेंट है मैं चाहती हूँ बेसिकली अभी जनरली नियर बाय वुमेन्स डे आने वाला है, उससे रिलेटेड मैंने कुछ लिखा। मैं भी प्रेम भक्ति सब पे लिखती हूँ, मगर मुझे लगा ये एक ऐसा इशू है जिस पे बात करना बहुत जरूरी है। बेसिकली आई रोट ऑन नो मीन्स नो, उसको मैंने हिंदी में लिखा है। इट्स मेरी ना का अर्थ बस ना ही है, क्योंकि जब भी हम किसी रिलेशनशिप में होते हैं एक बहुत ही ब्लर्ड सी लाइन होती है जिसमें हम इमोशंस को भी फील कर रहे हैं, हम चाहते भी हैं नहीं भी चाहते हैं, पर एक ऐसी सिचुएशन होती है जहां हम क्लियरली सामने वाले को नो बोलते हैं और वो भी उसी कंफ्यूजन में है कि वो भी नहीं जानता कि जो हो रहा है सामने वो रियल है या नहीं है, या मुझे आगे बढ़ना चाहिए या पीछे हटना चाहिए, मैं सामने वाले को अफेंड तो नहीं कर रहा हूँ। पर वो एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें कई बार लोग हद अपनी पार कर जाते हैं, और वही चीज है जिसको हम कहते हैं प्यार और डर के बीच की जो हद है वो वहीं से शुरू होती है। मुझे लगा इस पे क्लियर कॉन्वर्सेशन होना बहुत जरूरी है, इस वजह से मैंने ये कविता लिखी है। आशा करती हूँ आप सबको पसंद आएगी। कविता का नाम है मेरी ना का अर्थ बस ना ही है। मैं परी हूँ अपने पापा की, माँ की लाडली गुड़िया हूँ, भाई की छोटी बहना हूँ, दादी की नन्ही चिड़िया हूँ। खेली हूँ उस घर आंगन में जहाँ प्रेम की नदियाँ बहती हैं। मैं नहीं जानती असुरक्षा क्या है। लगा साल जब 16वां, मेरे कुछ दोस्त बने, तुम उनमें से एक थे, क्योंकि तुम बहुत ही नेक थे। दिल की दीवारों पे तुम्हारी मासूम शैतानियां दस्तक सी देती थी, पर एक दिन मेरी दोस्ती को तुम कैसे इश्क समझ। मैंने जब तुमसे ना कहा तुम मुझसे दूर जा रूठ बैठे। कच्ची उस उम्र में मुझे केवल अपने सपनों का ही ध्यान है, नहीं समझ मुझमें इश्क की न तुम्हारे दिल का भान है। तुम भी तो उसी उम्र में हो, बड़ा बहुत अभी बनना है। मेरी ना का अर्थ बस इतना है। आई उम्र 20 की मेरी, कॉलेज में मैं पढ़ती हूँ, अपने बड़े सपनों को नित दिन बढ़ता देखती हूँ। तुमसे मिली कुछ हलचल हुई दिल में, गहरे साथी से लगते हुआ आकर्षण, प्रेम हुआ, दिल में घर तुम करते हो। पहली बार अपनी भावना को तुमसे खुल के बांटती हूँ। जितना तुम मुझसे जुड़ते हो मैं उतना करीब चली जाती हूँ। फिर वो दिन भी आता है जब तुम मुझसे सहचर्य मांगते हो। तुम पे भरोसा कर मैं राजी भी हो जाती हूँ, पर अपनी इस भावना की कीमत मैं अब भी नहीं जानती हूँ। करीब तेरे आते आते मैं डर सी जाती हूँ। जिस पाठ को पढ़ा नहीं, कभी किसी ने कहा नहीं, उसे जीने जब मैं जाती हूँ, आत्मा डर से कांपती है, मैं वहीं रुक जाती हूँ। मेरी ना का मतलब केवल इतना है कि मैं तैयार नहीं हूँ, मुझे कुछ और वक्त चाहिए। आई उम्र मेरी 28, बन चुकी हूँ बड़ी ऑफिसर। एक दिन पापा लेकर आए तुम्हारा रिश्ता, मुझे सब कुछ बहुत अच्छा लगा। जब मंगनी पट ब्याह का था रिवाज, मुझे भी नहीं थी कोई आपत्ति, पर मांगा मैंने तुमसे कुछ समय, कुछ दूरी का, ताकि मैं समझ सकूं इस रिश्ते को, मतलब मांग सिंदूरी का। मेरी ना का अर्थ केवल तुम्हारा सम्मान है, तुमसे थोड़ी सी दूरी देती मुझे तुम्हारे प्रेम का एहसास है। फिर एक दिन मैं माँ बनी, उम्र है मेरी 30 की। हमारे बच्चे के आगमन ने हमें दी अपार खुशी। पहली बार मैं प्रेम को तुम्हारी आंखों के सिवा एक नन्हे शरीर में देख रही हूँ, पर इस शरीर को बनाने की कीमत मैंने बड़ी चुकाई है। अस्पताल की वो चीखें मेरे कानों में अब भी गूंजती हैं। डर लगता है तुम्हें छूने से अब, इसलिए मैं तुम्हें रोकती हूँ। इतने बड़े बदलाव से हर दिन मैं कैसे गुजरती हूँ। माँ का आंगन छूट गया, अपनी पहचान मैंने खो दी है। इस शरीर को भी मैं नहीं जानती, अपनी मुस्कान मैंने खो दी है। मेरी सारी दुनिया सिमट गई है उस नन्ही सी जान में। मेरी ना का अर्थ बस इतना है कि मैं इस बदलाव को समझना चाहती हूँ, खुद में थोड़ा आत्मविश्वास भरना चाहती हूँ। मेरी उम्र और बढ़ती है, जानती हूँ अब मैं सुंदर नहीं हूँ, पर तुझमें खुद को देखना चाहती हूँ। तेरे बिना अपने अस्तित्व को अब मैं न जानती हूँ। तुमसे जुड़ी नहीं हूँ, तुम्हारी बन चुकी हूँ। इस बदलाव को सहर्ष ही मैंने स्वीकार किया है, पर तेरे दुख को भी मैं पढ़ सकती हूँ। अच्छा वक्त खत्म होने का दुख दिखता है मुझे तेरी आंखों में, पर अपने संघर्ष से मैं भी जूझती रहती हूँ। अब तुम्हारा शारीरिक ही नहीं भावनात्मक साथ भी मैं तुमसे चाहती हूँ।
तेरी दी हिम्मत से खड़ी हूँ मैं, फिर से खुद को ढूंढना चाहती हूँ। मेरी ना का अर्थ बस इतना है, प्रेमी से बढ़कर मैं तुझमें एक दोस्त खोजना चाहती हूँ। मैं हर बार तुम्हें समझती हूँ, तेरा सम्मान भी मैं करती हूँ, पर उसी सम्मान की उम्मीद मैं अपनी ना के लिए भी करती हूँ। मैं अपनी ना के लिए भी करती हूँ। दिस इज माई अनदर पोएम। इस पोएम का शीर्षक है राम सीता। ये मैंने इस उपलक्ष्य में लिखी थी क्योंकि मैं जब भी देखती हूँ राम जी के चरित्र के ऊपर बहुत सारे लेख लिखे जाते हैं, बहुत सारी बातें करी जाती है, पर मुझे लगता है उस कहानी में एक चरित्र और है जिसके ऊपर लिखना और उस पर बात करना बहुत जरूरी है। वो है माँ सीता का चरित्र। मैंने इस कविता में उनके चरित्र को गढ़ने की कोशिश करी है। सुनिए और समझने की कोशिश करिए। राम तो मैं बन जाऊंगा प्रिय, पर सीता तुम्हें भी बनना होगा। मैं बनूंगा यदि राजपिता, तो माता तुम्हें भी बनना होगा। महलों के सारे भोग छोड़कर संग जंगल में निकलना होगा। माँ पिता की आज्ञा पालन कर प्रेम की माला को बुनना होगा। कांटों पे चल मैं बनूं पुरुषोत्तम, नारीत्तम तुम्हें भी बनना होगा। राम तो मैं बन जाऊंगा प्रिय, पर सीता तुम्हें भी बनना होगा। तेरी प्रीत पर नहीं है शक मुझे, जग की मर्यादा को समझना होगा। जंगल वासी के लिए महल टुकड़ा, परीक्षा की अग्नि में जलना होगा। मैं हो जाऊंगा जन सेवा में विलीन, वृंदा का श्राप तुम्हें भुगतना होगा। राम तो मैं बन जाऊंगा प्रिय, पर सीता तुम्हें भी बनना होगा। पर्स के दिए आघात के आगे भी पुत्रों को प्रेम पोषित करना होगा। राजा बन मुझको मिली विरह में, मेरे संग संग तुम्हें भी जलना होगा। नहीं कर पाऊंगा मैं रावण विजय, शक्ति बन तुम्हें भी लड़ना होगा। राम तो मैं बन जाऊंगा प्रिय, पर सीता तुम्हें भी बनना होगा। जय श्री राम। इस कविता का शीर्षक है मुस्कुराइए। इस कविता का शीर्षक है मुस्कुराइए। इट्स जस्ट अपनी लाइफ की लर्निंग से मुझे लगा कि वी शुड ऑलवेज बी हैप्पी, वी शुड नॉट वेस्ट आवर टाइम इन बीइंग सैड। तो उसके ऊपर मैंने कुछ लिखा। मुस्कुराइए। मोहब्बत करनी है तो जरा ढंग से करिए, किसी पे मरना है तो पूरा टूट के मरिए। छोटी सी जिंदगी है, यूं ही खत्म हो जाएगी, मत रोकिए खुद को, थोड़ा जीने दीजिए। गलतियां करनी होगा तो 1000 करिए, सीख के माफ खुद को हर बार करिए। रोज उठकर पहले खुद को गले लगाइए, दिल के हर घाव को जरा प्रेम से सहलाइए। मत पालिए हृदय में बैर किसी की खातिर, उसको भी इंसान समझ माफ कराइए। छोटी सी जिंदगी है, कुछ पल का साथ है, इस हर पल को जीवन से भरपूर बनाइए। खुद में एक छोटा सा बच्चा जगाइए, मासूम हरकतों पे खुल के मुस्कुराइए। हर चिंता छोड़ ईश्वर पे भरोसा करिए, हर भार अपना उन पर ही छोड़ आइए। राम नाम का जाप कर कार्य करते जाइए, हर कर्म का फल उनके चरणों में चढ़ाइए। माया में रहकर भी सबसे मुक्त हो जाइए, इस जीवन की पतवार उनके हाथ थमाइए। हंसते खेलते बस प्रेम से अपना